क्षमा कहो, ये सारा खजाना तुम्हें दे दूंगी। अरे क्या ये सब असली है? अरे तुम इतनी अमीर हो क्या? प्रिया, अगर घर में रहना है तो तुम्हें एंजल ग्रुप के यश से शादी करनी होगी। मैंने पहले ही शादी कर ली थी, मेरे एक बेटा भी है। लो आवाज सुनो। हाँ दादी जी, माँ सही कह रही है। कल मेरे कुछ रिलेटिव्स आ रहे हैं, मैं चाहती हूँ कि तुम मेरा बेटा बनने का नाटक करो। ठीक है, मैं तैयार हूँ। अब देखती हूँ कैसे मेरी माँ यश से शादी करवाती है। लेकिन यश तो मेरा बड़ा भतीजा ही है। छोटे चाचा, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? चलो घर चले। मैं नहीं जाऊंगा, मैंने वादा किया है तुम्हारी पत्नी का बेटा बनने का। मेरी पत्नी का बेटा? ये खजाना तुम रखो, एक लड़की ने मुझे बेटे बनने का नाटक दिया है। सबको परिचय देती हूँ, ये मेरा बेटा है। मैंने नहीं सोचा था कि प्रिया बहन का एक बेटा भी होगा। तुमने अपने माँ बाप की नाक कटवा दी है। आपको मेरे और मेरे परिवार के मसलों के बीच बोलने का कोई हक नहीं है। प्रिया, इतनी बेशर्म मत बनो, चलो यहाँ बैठ जाओ। वैसे प्रिया, तुम अपने पति से नहीं मिलवाओगी? आज वो काम में बिजी है। माफ करना, मुझे आने में थोड़ी देर हो गई। लगता है बड़ा भतीजा आ गया। अरे ये तो कोई और है। अगला पार्ट देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।